और फाइनली आज मैं आरओ के बारे में कुछ लेकर आए हैं, बताएंगे। आरओ के लिए क्या होता है कि यहाँ पर जो पॉइंट हम देते हैं सिंक के नीचे, इसमें आपको ताजे का भी देना चाहिए और टंकी का भी। कल को किसी को मान लो अगर टंकी नहीं आ रहा, ताजा का लगाना है तो ताजा भी लगा सकता है, और टंकी भी। जैसे अभी मैंने यहाँ टंकी का भी दे रखा है और ताजे का भी दे रखा है। इनका जिसमें दिल करे वो इमरजेंसी कोई भी काम आ सकता है। एक बार टाइल लगने के बाद फिर दोबारा पॉइंट दे नहीं सकते। हैंग लग गया इसका, और यहाँ हमारे कनेक्शन उसमें हो चुका है, और प्लस हमारे यहाँ आरओ लग चुका है। ठीक है, आरओ लगने के बाद ये सारा यहाँ कंप्लीट है। अगर हम यहाँ पानी ऑन करते हैं तो ये पानी हमारा ऑन होते ही ये आ गया आरओ का। ठीक है, बाकी आरओ के लिए या प्लम्बर लाइन में कोई जो देखना होगा इसे जुड़े रहो, आगे आपको मिल जाएगा सारा कुछ।